जहाँ गर्मियों में लोग फ्रिज खरीदने जाते हैं ना, इस बंदे ने पूरे सिस्टम को ऐसी तैसी कर दी। मतलब एक ऐसा फ्रिज बना दिया है ना, जिसको ठंडा होने के लिए कोई बिजली की ज़रूरत नहीं होती है, बस पानी ही काफ़ी है। ये है गुजरात के मनसुख भाई। ये एक चीज़ नोटिस करता है, जैसे ही इंडिया में गर्मी आता है ना, तो लोग सबसे पहले फ्रिज खरीदने भागता है। एक तो महंगा होता है और उल्टा हेल्थ को नुकसान पहुंचाता है। यही वजह से उन्होंने एक मिट्टी का फ्रिज बनाया है, जो बिना बिजली का चलता है और उसके ऊपर पानी डालनी होती है। पानी इवापोरेट होती है, जिसके वजह से फ्रिज का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से 10 से 15 डिग्री सेल्सियस कम होता है। और इसके अंदर रखे फल फ्रूट सब्जियाँ 4 से 5 दिन तक पूरा फ्रेश रहता है। और इवन दूध भी रख सकते हो।